नमस्कार। कल 22 तारीख यानी रविवार को कालाष्टमी है। इसमें बटुक भैरव जी की पूजा होती है। भैरव जी की साधना कर सकते हैं और भैरव बाबा की अगर आपके पास प्रतिमा नहीं है तो आप शिव जी की फोटो या शिवलिंग उनके आगे ये पूजा अर्चना कर सकते हैं। तो सुबह की शुरुआत आप मेडिटेशन से कीजिए। मन को एकाग्रचित होकर और सभी पॉजिटिव एनर्जी को चारों ओर प्रवाहित करने के लिए मेडिटेशन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। आज के दिन में जितना भी दान पुण्य आप करते हैं वो बहुत ही शुभ फलदायी होता है। हवन करना भी इस दिन सर्वोपरि होता है। जिसके घर में भी नेगेटिव एनर्जी हो या फाइनेंशियल इश्यूज हो या फिर पितृ दोष हो, इन तीनों चीज़ों में हवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। यहाँ दो चीज़ें ध्यान में रखनी हैं। एक, दिन में हवन करना है, दान पुण्य करना है और रात को भैरव बाबा के मंत्र का जाप करना है। ओम ह्रीं बटुकाय आप दूत द्वारनाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम स्वाहा। इस मंत्र के जाप से भविष्य में आने वाली समस्याओं से आप बचे रहेंगे। भावनात्मक रूप से शांत होने पर पारिवारिक जीवन में कलह और कठिनाइयां दूर हो जाती हैं। आधिकारिक पक्ष में या अदालती विवाद जीतने के लिए यह मंत्र बहुत सिद्ध मंत्र है। जीवन संबंधी संकट या संपत्ति संबंधित खतरों से बचा जा सकता है। तो इस मंत्र का जाप आप शाम के वक्त 108 बार कीजिए। भोग के लिए काली उड़द की दाल के दही बड़े, पकौड़े, इमरती, कचौरी, नारियल पानी, दही या गुड़, जो भी इनमें से अवेलेबल हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पूजन के लिए एक 4 मुखी दीपक जलाएं और इस मंत्र जाप करें। एक छोटा सा हवन आप दिए में भी कर सकते हैं। उसके लिए आप भीमसेनी कपूर का इस्तेमाल कर सकते हैं और एक जोड़े लौंग को आहुति के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। हम आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप इस दिन का उपयोग करेंगे, दान पुण्य अधिक से अधिक करेंगे और छोटा सा हवन करके अपने घर में सुख समृद्धियों की वृद्धि करेंगे। इसी के साथ भैरव बाबा से हमारी यही प्रार्थना है कि किसी के भी जीवन में संपत्ति संबंधित, स्वास्थ्य संबंधित कोई भी संकट ना आए। जय भैरव।